गुल्ली की फोटो खींच रहा हूँ मैं साथ साथ में। गुल्ली एक्शन दो। खींचनी। अरे साथ में बढ़िया आ रही है। हाँ तो एकदम करने क्या नहीं। हाँ लो तो। आपको गाइस कैसी लगे फोटो तो बताना। ये देखो गुल्ली जैसे जैसे मैं गुल्ली के पास जाता हूँ गुल्ली मेरे से दूर होती जाती है, क्योंकि गुल्ली को पता है। मेरे को ऐसा लगता है क्लोजअप फोटो बड़ी आती है। और आप बताओ कैसी आती है। ये देखो खींच दी इस वीडियो। मैं गुल्ली को ऐसा लगता है